अरे बाप रे, ये मूवी कितना डरावना है। मेरी तो हालत खराब हो गया है इस मूवी को ओ गाइस, देखते ये देखते। मूवी मेरे कितनी लिए भी डरावनी जल्दी है से गाइस। खाना ऑर्डर करो, बहुत ज्यादा भूख लगा है। मैंने तो अपने लिए खाना मंगवा मुझे लिया को है, डर तुम अपना लगने जान लगा देखो, गाइस। मेरा खाना भी आ गया। इसको तो मेरा कुछ फिक्र ही नहीं है, बस सिर्फ अपने से मतलब रखता है। कहाँ जा रही हो? मैं जा रही हूँ ओ रोड पर गाइस, घर भीख पे कोई मांगूंगी। गेस्ट भीख आया मांगने है। के बाद जो भी पैसे मिलेंगे उससे खाना मुझे खा कुछ लूंगी, पढ़ने लेकिन बना लगा। करके नहीं खाऊंगी। ठीक है, थोड़ा सा मेरे लिए भी खाना लेते आना। तुम्हें फर्क नहीं पड़ रहा है, तुम्हारी पत्नी भीख मांगने जा रही है और तुम मजे से देख रहे हो। जाओ, देखा दरवाजे पर कौन आया है। अरे अभी कौन आया होगा इस वक्त? मैडम यह लीजिए आपका खाना, आने में थोड़ा सा लेट हो खाना गया। इस मंगवा लिया खड़ूस को गाइस, तो मैं ये मतलब ही खाना। समझता था। ये तो सबसे ऑर्डर कर अच्छा दिया पति मैंने। निकला। राजा जी यह लीजिए, मेरी सब्सक्राइब तरफ